आजो भी अल्लाह रे गाली कर कर लो बच्चा के कर लो माशाल्लाह नमन भाई नमन बनाना बेटा एक सौर का लड़का भी नमन काले है एक सौर का जवाब नमन भाई जो दादी दादी की मेरे स्वास्थ्यों से अल्लाह कबर में मंदिरा खान फरमाए अल्लाह पचास सात दादी करने पर प्रभु ताला काम बता फरमाए अल्लाह ने दादी करने का अल्लाह ने दादी करने का टाइम थोड़ा है जल्दी जल्दी आ जाओ